नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं। आई होप आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी में लगे होंगे। तो रेलवे की तरफ से एक नोटिस आया है जिसमें कहा हुआ है कि आरआरबी पटना, जिसे मैं आप लोग को हम बोर्ड पूरा इनको खोल दिए हैं और यहीं पे आया है एक नोटिस। तो नोटिस पर आएंगे, हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए क्या किया गया, CEN 0/2019 अपडेट, यानी नोटिस ऑन कैंसलेशन ऑफ फर्स्ट टाइपिंग स्किल टेस्ट हेल्ड ऑन 12/8/2022, यानी आज 12 तारीख 8वां महीना 2022 का जो टाइपिंग स्किल टेस्ट हुआ है उसको कैंसिल कर दिया गया है। तो आएंगे हम नोटिस पर सबसे पहले कि क्या नोटिस है इसका, उसके बारे में हम फिर से डाउनलोड अगेन करेंगे। तो फाइनली हमारे पास डाउनलोड हो गया नोटिस। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड, CN 01/2019। यहाँ पे देखिए फर्स्ट में क्या बोल रहा है कि द फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट अगेन CN 01/2019 हेल्ड ऑन अगस्त 12/2022 स्टैंड कैंसिल ड्यू टू टेक्निकल रीजन। द re-exam of typing skill test only for the candidates who were present and attended the test in the first shift will be held shortly। देखिए इसमें क्या बोल रहा है कि जो आज का जो टाइपिंग स्किल टेस्ट हुआ है उसमें कुछ टेक्निकल रीजन के कारण आज का टाइपिंग स्किल टेस्ट को रिस्यूड कर दिया गया है, यानी कैंसिल कर दिया गया है। री एग्ज़ाम होने इसका लेकिन री एग्ज़ाम होने के लिए वहीं छात्र बैठेंगे जो आज बैठे थे, और वहीं फर्स्ट सिटिंग का सिर्फ एग्ज़ाम टेस्ट कैंसिल हुआ है। सेकेंड थर्ड ये सब होगा। तो यही अपडेट था जो आप लोग से बताना था। तो ऐसे ही अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करें ताकि उन लोगों को भी पास ऐसा मैसेज जाए। तो थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।